इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट कैट। फैक्ट नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि बिल्ली दिन भर में 13 से 14 घंटे तक सोती है, जिसके कारण वह अपनी ज़िंदगी का 70% टाइम सोने में बिता देती है। फैक्ट नंबर 2, आपको पता है बिल्लियों को मीठा खाना बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि उन्हें मीठे का स्वाद ही नहीं पता चलता। फैक्ट नंबर 3, अगर आप एक इंडियन हैं तो आपको मालूम होगा कि इंडिया में काली बिल्लियों को अपशगुन माना जाता है, लेकिन जापान में इसका उल्टा है, वहाँ पर काली बिल्लियों को शुभ माना जाता है। फैक्ट नंबर 4, रशिया में मॉस्को नाम की जगह में एक ऐसा कैट स्टेट है जहाँ पर बिल्लियाँ डांस एंड स्टंट परफॉर्म करती है।